हाय दोस्तों, मैं भीम सिंह। एक बार मेरे पास एक यूनिवर्सल का ये 22 इंच का एलईडी टीवी आया हुआ है। ये ऑन तो हो रहा है लेकिन इसमें पिक्चर नहीं आ रही है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ अडाप्टर लगा के। ये मेरा अडाप्टर ऑन है। ये मैं पिन लगा रहा हूँ। ये देखिए इंडिकेटर आ गया। चलिए मैं इसको ऑन करता हूँ। देखिए ऑन हो गया। देखिए हल्का सा लाइट आ रहा है डिस्प्ले पे। देखिए तो चले जाता है। मैं इससे आपको चलिए मैं इसको खोलता हूँ, छोड़ देता हूँ, क्या प्रॉब्लम है मैं आपको बताता हूँ। चलिए खोलते हैं इसको। दोस्तों ये मैंने इसको खोल लिया हूँ। इसका बैक कवर फ्रंट सामने का अलग निकाल के रख दिया हूँ और ये सामने ही खोल के अलग कर दिया। देखिए ये इसका बोर्ड और ये रेडी है। ये पंखे लगा है, ये पैनल। चलिए मैं इसको फिर एक बार आपको चालू करके दिखाता हूँ। थोड़ा सा करिए, मैं अडाप्टर लगाता हूँ। ये अडाप्टर लगा के फिर ऑन किया। ये चालू करता हूँ। ये ऑन हुआ। देखिए ऑन हो गया। कुछ नहीं आ रहा है यहाँ। ये देखिए आ रहा है, बहुत गौर से देखिए। ये आ रहा है, देखिए इसमें इसकी ब्रेक लाइट खराब हो गई। चलिए इसकी ब्रेक लाइट खोल के चेंज करते हैं, फिर देखते हैं पिक्चर कैसे आ रहा है। देखिए आ रहा है निकल के। दोस्तों ये पैनल मैंने खोल लिया हूँ पूरा। देखिए बड़ी सावधानी से खोलना पड़ता है। ये अलग कर दिया हूँ, ये अलग कर दिया। ये इसकी इसमें ये वाली राडें खराब निकली। ये एलईडी लाइट की स्टीप है जो, ये खराब निकली। ये देखिए ये कुछ जल रही है, कुछ बुझ गई हैं, इन्हें देखना है। ये देखिए ये वाली जल रही है। ये मैंने पूरा बेक कर पैनल निकाल के अलग रख दिया हूँ। ये बिल्कुल सावधानी से बड़े उससे लॉक से निकाल के और अच्छे से खोलना पड़ता है। चलिए अब मैं इसमें लाइट फिट करता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि क्या लाइट दे रहा है कैसी दिख रहा है। दोस्तों मैंने इसमें एलईडी स्ट्रिप अंदर लगा दिए दोनों। उसमें बड़ा टाइम लगता है, इसको बड़ी सावधानी से करिएगा। अब मैं इसको आपको जला के दिखाता हूँ। देखिए ऑन कर रहा हूँ अभी। थोड़ा सा स्विच ऑन हो जाएगा। ये देखिए ऑन हो गया। ये यहाँ देखिए देखिए ये प्रॉपर अच्छा ग्लो कर रहा है। मैंने बड़े बड़े उससे पैनल निकालना पड़ता है और अच्छे से रखना पड़ता है। ये पैनल भी बाहर निकला हुआ है, वहाँ इसके ऊपर पैनल कस के फिर आपको पिक्चर दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों ये मैंने कंप्लीट कर लिया हूँ पूरा पैक करके। देखिए कंप्लीट कर लिया हूँ। ये यूनिवर्सल पूरा तरीके से पैक किया, अच्छे से किया। कोशिश रहती जितना अच्छे से हो सके उतना अच्छे से सावधानी से काम करें, कोई दिक्कत ना हो। ये तो जरा सी असावधानी का नुकसान बहुत महंगा पड़ सकता है। और इन काम इसको करने के लिए कम समय बहुत लगता है। ये मैं दिखा रहा हूँ इसको आपको। ऑन किया मैंने, ऑडियो वीडियो भी मैंने लगा दिया हूँ इसमें। दिखाता हूँ। इंडिकेटर आ गया है। मैं इसको ऐसे ही रख के ऑन करता हूँ। इंडिकेटर पीछे साइड, ये देखिए ऑन हुआ। ये देखिए बढ़िया। ये देखिए वीडियो चल रहा है, पिक्चर भी आ रही बढ़िया अच्छी क्वालिटी से आ रही पिक्चर। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। और धन्यवाद।